हाय यू ऑल, दिस इज़ मी कांची। और आज मेरी क्लास नहीं थी, एक्चुअली थी बट वो एक ही थी तो मैं तो नहीं गई। एंड देन मेरे पास एक स्कैम हुआ, मेरे को बोला कि कड़ी है बट उनने खिचड़ी खिला दी थी विच वॉज़ नॉट नाइस। तो बट उसके बाद फिर मैं ए ऑन एसेस पढ़ रही थी क्योंकि पढ़ना तो पड़ेगा। एंड देन थोड़ी मैंने अर्थमेटिक भी सॉल्व की थी विच आई हैव नॉट रिकॉर्डेड। और फिर शाम हो गई थी तो बालकनी से बहुत अच्छा व्यू आता है, आई हैव लाइक सेड ऑल्सो। तो दैट और उसके आगे का दिन बहुत ही बोरिंग था, तो उसके बाद हम रात में बैठ के न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ रहे थे क्योंकि दैट इज़ ऑल्सो वेरी एसेंशियल। तो हमारी थोड़ी प्रोडक्टिविटी हो गई थी। फिर लाइक मैं भी आरसीज वगैरह सॉल्व करी थी। एंड देन प्रोडक्टिविटी ज़्यादा होने के कारण हमने सोचा कि हम मूवी देख लेते हैं, तो अब हम ये देख रहे हैं। मेरे को नहीं अच्छी लगी, सीरियल टाइप थी। एंड देन हम बाहर जाके टहल रहे। एंड देन गाइज हमने ये बिल्ली देखी और जो हमारे हॉस्टल में रहती हैं बहुत सारी, उसे देख के हम सोने चले गए थे।